Okay, students, our same category, the second type of like attachment is with the piperazine side chain moiety. So what is your piperazine? Piperazine kya hota hai student? Piperazine moiety is when I am tracing this moiety. See students, nitrogen जो होते हैं वो दो होते हैं बीच में, ठीक है? Six member ring के बीच में and these are oppositely placed, ठीक है? उसको क्या बोल देते हैं piperazine moiety. Means on the nitrogen there may be any aliphatic chain. With that I have to place this moiety. Then we will obtain these kind of drugs. These drugs are trifluperazine, fluperazine, flufenazine, sorry, and prochlorperazine. So these drugs come under this category, that is piperazine side chain. Next is third one, piperidine side chain. Like attachment to the tricyclic antipsychotics. See students, this is your piperidine moiety. When one nitrogen is attaching, ठीक है? Piperidine, ठीक है? अगर मैं यहाँ पे bond लगा दूँ, यहाँ पे तो this become your pyridine moiety. If it is without bonding, this is your piperidine, ठीक है? ये आपकी क्या है? Piperidine moiety है. सब सब जो structure है इसमें सब में क्या है? Piperidine हुएगा ही हुए, ठीक? इसकी जो example आती है, this is your thioridazine, mesoridazine and sulfuridazine. Next is thioxanthans. Thioxanthan का मैंने आपको बता ही दिया कि आपका कौन सी moiety होती है thioxanthan. Thioxanthan क्या है? जिसमें आपकी xanthine को ring है जो क्या है involve होती है students. So, इसमें जो आपकी drugs आती हैं, this is your thioxanthan, chlorprothixin, zaclopentixol and the flupentixol. So, these are the drugs. Second, जो B type की classification है, वो आपकी इसमें आ जाती है. This is your bitarophenones. Bitarophenones. अब phenones आ गया, मतलब क्या लगा होएगा उसमें understood है. That it will carry your ketone moiety. ठीक है, second type की जो class है, this is your butyrophenones. अब क्या है? इसमें क्या है? आपका phenyl लगा होएगा plus आपका butyl moiety लगी होएगी साथ में, and it will also contain ketone moiety. So see student, this is your butyrophenol category, ठीक है? Drug ketone है, butyrophenols. जितनी भी drugs आएंगी मेरी, उसमें क्या है? मेरा ये वाला जो structure है, this is always be present. This is your butyrophenol. आसपास कुछ भी लगा हो सकता है, but this moiety will always be present in your class butyrophenols. इसमें जो आपकी drugs आती है, that is your haloperidol. Haloperidol, droperidol, droperidol, bromoperidol, bromoperidol, trifluperidol, trifluperidol, trifluperidol. Then एक तो drugs और आती है, it is biripinone, biripirone. So these involve your second type classification. This is known as butyrophenone. Next is third is benzamide derivative. Benzamides क्या होते हैं? जिसमें क्या है? बेंजीन के साथ CONH2 मॉइटी लग जाएगी. दिस इज नोन एज बेंजामाइड डेरिवेटिव्स. ठीक है, सी टाइप ऑफ कैटेगरी इज बेंजामाइड. ठीक है, बेंजामाइड क्या हो जाएगा? सी स्टूडेंट, दिस इज योर बेंजीन. ठीक है, ये आपकी बेंजीन मॉइटी है. ठीक है, बेंजीन के बाहर क्या लग जाएगा आपका? दिस इज योर CONH2. ठीक है, दिस इज योर बेंजामाइड. ठीक है, इसमें आपकी एग्जांपल आ जाएगी. एग्जांपल इज सल्फराइड, सल्फराइड, रिमोक्सीप्राइड, रिमोक्सीप्राइड, रिमोक्सीप्राइड भी इसमें आ जाता है एंड मेटोक्लोप्रोमाइड, मेटोक्लोप्राइड.
प्रोमाइड, मेटोक्लोप्रोमाइड, मेटोक्लोप्रोमाइड. सो दिस इज योर सी क्लास, दैट इज योर बेंजामाइड डेरिवेटिव. नेक्स्ट इज बेंज ऑक्साजो. डी क्लास इज बेंज ऑक्सा, सॉरी आइसो ऑक्साजोल, बेंज आइसो ऑक्साजोल एंड बेंज आइसो थायाजोल एंड बेंज आइसो थायाजोल माइड डेरिवेटिव. अब सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि बेंज आइसोऑक्साजोल क्या है, जहाँ क्या है, बेंज थायाजोल क्या है. सो सी स्टूडेंट, बेंज मतलब साथ में आपकी बेंजीन रिंग लगी लगी होगी. आइसो वर्ड किसके लिए आता है? आई एम ड्रॉइंग द स्ट्रक्चर ऑफ योर ऑक्साजोल. सी स्टूडेंट, व्हेन दिस मॉइटी इज अटैचिंग लाइक दिस, दिस इज योर आइसो ऑक्साजोल. ठीक है, एज अ वर्ड नाइट्रोजन के लिए यूज करते हैं, ऑक्सा वर्ड ऑक्सीजन के लिए यूज करते हैं. ऑल मींस देयर इज अ फाइव मेंबर मॉइटी, सो दिस के लिए क्या आ गया मेरे पास, ऑक्साजोल. व्हेन देयर इज अ शिफ्टिंग ईयर ऑफ नाइट्रोजन इन द सेकंड पोजीशन, सिमिलरली जैसे हमने उस दिन आइसोब्यूटाइल किया था, आइसो वर्ड किसके लिए लगता है, शिफ्टिंग के लिए. एंड शिफ्टिंग भी पर्टिकुलरली कहां पे, सेकंड कार्बन के ऊपर. सो वी आर प्लेसिंग इट हियर आइसो, सो दिस बिकम योर आइसो ऑक्साजोल. बन गया बच्चे, बेंज मतलब बेंजीन के साथ लगा हुआ है, आइसो ऑक्साजोल मींस नाइट्रोजन विल शिफ्ट टुवर्ड्स द सेकंड पोजीशन. सो दिस इज योर आइसो ऑक्साजोल. देन सिमिलरली योर थायाजोल, थायाजोल के आगे भी आइसो लगा हुआ है स्टूडेंट, सो दिस इज योर थायाजोल, थाया एज अ होल थायाजोल. ठीक है, अगर मैं इसको शिफ्ट कर दूं सेकंड से ऊपर तो दिस विल बी आइसो थायाजोल. तो ये किसके साथ अटैच हो जाएगा, मेरी बेंजीन रिंग के साथ. सो दिस बिकम योर बेंज आइसोथायाजोल. तो जो भी मेरी ड्रग्स होंगी बच्चे, उनमें ये दोनों के दोनों क्या है, कंपाउंड्स क्या है, वो होंगे ही होंगे. मीन स्ट्रक्चर इनकी एग्जांपल है बच्चे, रिज पेरिडॉन एंड सेकेंड इज जिप्रेसिडॉन. So these are the fourth classification and second last but not the least, I can say your E type of classification. ठीक है, E वाली लिखते हैं हम अब बच्चे. Students, this is your E type, that is your dihydroindole derivative. See students, this one is your indole. ये आपका indole होता है, ठीक है. तो इसमें अगर bonding हटा देंगे हम तो ये क्या है, मेरा indolone में convert हो जाएगा. So this is example in this category is molindone. इसमें जो आपकी example में category आती है, that is your मोलिनडॉन. वो क्या है आपका, मोलिनडॉन क्या है इस कैटेगरी में, पर्टिकुलरली आपका क्या है लाई करेगा, पर्टिकुलरली कौन सी, दिस इज योर नेक्स्ट इज एटिपिकल एंटीसाइकोटिक्स. दिस इज योर ई टाइप. नेक्स्ट इज एफ, एफ विद एटिपिकल एंटीसाइकोटिक्स. Atypical means जिसमें particular कोई भी like class नहीं आएगी, particular कोई भी class नहीं आती, means it can be a mixture of anything. Phenothiazine भी हो सकता है, diabenzapines भी हो सकते हैं, इसमें कुछ भी हो सकता है. तो इसकी जो example है, that is that is dibenzoxazepines.
डाइबेंज ऑफ एजिपिन्स. डाइबेंज देखो दो बार बेंजीनिंग मॉइटी लगी होगी बच्चे, देन क्या है ऑक्सा एजिपिन, मीन सिक्स मेंबर मॉइटी में ऑक्सा भी लगा होएगा, एजा भी लगा होएगा और क्या है आपका रिंग स्ट्रक्चर बन जाएगा ऑक्सा एजिपिन. सो दिस मे बी योर दिस मॉइटी, दिस इज योर ऑक्सा, दिस इज योर एजा एंड दिस इज योर डाइबेंज ऑक्सा एजिपिन. इसमें जो आपकी ड्रग्स आती है दैट इज योर लॉक्सापिन, लॉक्सापिन ठीक है, लॉक्सापिन आता है एंड अमॉक्सापिन, लॉक्सापिन एंड अमॉक्सापिन. सो स्टूडेंट दिस इज ऑल अबाउट योर क्लासिफिकेशन ऑफ योर एंटीसाइकोटिक. इन द नेक्स्ट लेक्चर वी विल डिस्कस विद द एंटीसाइकोटिक ड्रग्स.